हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप सभी का गीतों भरे जज्बात में स्वागत है, अभिनंदन है। सुबह पक्षियों की चहचहाट सुनते ही सोनम जाग गई। उसके उदास चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। सोनम को अपना जीवन तुच्छ लगने लगा था। उसका कहीं मन नहीं लगता था। समीर के जाने के बाद वो अकेली हो गई थी। सोनम दरवाज़ा खोलकर बाहर निकली और बगीचे में आकर बैठ गई। उसकी नज़र लाइन से लगे क्रोटन पर पड़ते ही उसे याद आने लगा कि पिछले साल इसी सावन में समीर ने इसे लगाया था। 1 साल होते होते कितना बड़ा और सुंदर हो गया है। सोनम ने प्यार से पेड़ के पत्ते को छुआ तो उसके बदन में सिहरन सी हुई। ऐसा लगा जैसे समीर ने धीरे से कुछ कह दिया हो। वो निरुत्तर सी खड़ी रही। यादों के भंवर जाल ने उसे अपने आगोश में ले लिया। फूलों के रंग से दिल की कलम से तुझको लिखी रोज पाती। कैसे बताऊं किस किस तरह से पल पल मुझे तू सताती। तेरे ही सपने लेकर के सोया, तेरी ही यादों में जागा। तेरे ख्यालों में उलझा रहा हूँ जैसे कि माला में धागा। हाँ, बादल बिजली चंदन पानी जैसे अपना प्यार लेना होगा जन्म हमें कई कई बार। हाँ, इतना मधुर तेरा मेरा प्यार लेना होगा जन्म हमें कई कई बार। सांसों की सरगम, धड़कन की वीणा, सपनों की गीतांजलि तू। मन की गली में महके जो हरदम ऐसी जूही की कली तू। छोटा सफर हो लंबा सफर हो, सूनी डगर हो या मेला, याद तो आए मन हो जाए भीड़ के बीच अकेला। हाँ, बादल बिजली चंदन पानी जैसे अपना प्यार लेना होगा जन्म हमें कई कई बार। हाँ, इतना मधुर तेरा मेरा प्यार लेना होगा जन्म हमें कई कई बार।
पूरब हो पश्चिम, उत्तर हो दक्षिण, तू हर जगह मुस्कुराए। जितना ही जाऊं मैं दूर तुझसे, उतनी तू पास आए। आंधी ने रोका, पानी ने टोका, दुनिया ने हंसकर पुकारा। तस्वीर तेरी लेकिन लिए मैं, कर आया सबसे किनारा। हाँ बादल बिजली चंदन पानी, जैसे अपना प्यार लेना होगा जन्म हमें कई कई बार। हाँ इतना मधुर इतना मधुर तेरा मेरा प्यार, लेना होगा जन्म हमें कई कई बार, कई कई बार, कई कई बार, कई कई बार। तभी हल्की बूंदाबांदी की आवाज से उसकी तंद्रा टूटी। सूनम उठकर बरामदे में आ गई। उसके हाथ में पानी की कुछ बूंदें थीं। समीर को हल्की बारिश बहुत पसंद थी। वो पानी की बूंदों को हाथ में लेकर कहा करते थे, ये बारिश की बूंदें, ये बूंदों का पानी, मेरे तन को छूकर ना जाने क्या कह दे। सोनम कमरे में आ गई। सामने समीर की फोटो लगी थी। उसका मुस्कुराता हुआ चेहरा उसे और उत्तेजित कर रहा था। आंखों से झट-झट आंसू बहने लगे। आंसुओं का सैलाब आज रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। सोनम भी आज खूब रोना चाहती थी, जी भर के आंसू बहाना चाहती थी। तुम ना जाने किस जहां में खो गए, तुम ना जाने किस जहां में खो गए। हम भरी दुनिया में तन्हा हो गए, तुम ना जाने किस जहां में खो गए। मौत भी आती नहीं, आस भी जाती नहीं, मौत भी आती नहीं, आस भी जाती नहीं। दिल को ये क्या हो गया, कोई शय भाती नहीं, लूट कर मेरा जहां छुप गए हो तुम कहाँ, लूट कर मेरा जहां छुप गए हो तुम कहाँ, तुम कहाँ, तुम कहाँ, तुम कहाँ। तुम ना जाने किस जहां में खो गए। अचानक फोन की घंटी बजने लगी। उसने देखा बेटी का वीडियो कॉलिंग था। फोन उठाते ही बेटी ने कहा, माँ तुम रो रही हो? इसलिए कहती हूँ कि अकेले मत रहो। मैं अभी भैया को फोन करती हूँ, तुम्हें आकर ले जाए। सोनम ने रूंधे गले से कहा, अभी परसों ही तो आई हूँ, मैं ठीक हूँ, तू चिंता मत कर, बाद में बात करती हूँ। फिर फोन काट दिया।
सोनम दरवाज़ा बंद करके अपने कमरे में आकर लेट गई। बेटी की शादी का एल्बम निकाल कर देखने लगी। तभी उसकी नज़र एक दुबली पतली सी महिला पर पड़ी, जिसकी गोद में एक बच्चा था। वो उदास सी बैठी थी। उसे याद आया कि एक दुर्घटना में इसके पति की मौत हो गई थी। ससुराल वालों ने भगा दिया था। माँ के पास आकर रह रही थी। गरीबी में किसी तरह से इनका गुजारा हो रहा था। सासू माँ की दूर के रिश्तेदार होने के कारण शादी में आई थी। यही सोचते सोचते सोनम सो गई। सुबह उठते ही उसने सूटकेस में 2 कपड़े रखे और चल पड़ी। उसे खुद पता नहीं था कि वो कहाँ जा रही है। गाड़ी एक छोटे से घर के पास आकर रुक गई। अंदर गई तो देखा कि 4-5 साल का एक लड़का खेल रहा है। उसकी माँ सिलाई कर रही है और एक बूढ़ी माता खटिया पर लेटी है। सोनम ने उन पर एक नज़र डाली, फिर अपने साथ चलने को कहा। बूढ़ी माता ने सोनम की तरफ देखकर कहा, हमें कहाँ लेकर जाओगी बहू रानी? हम यहीं ठीक हैं। सोनम ने कहा, अभी मेरे साथ चलिए, फिर बताती हूँ। घर लौटते वक्त एफएम पर एक गाना बज रहा था। ये जीवन है, इस जीवन का यही है, यही है, यही है रंग रूप। ये जीवन है, इस जीवन का यही है, यही है, यही है रंग रूप। थोड़े गम है, थोड़ी खुशियाँ, थोड़े गम है, थोड़ी खुशियाँ, यही है, यही है, यही है छाँव धूप। ये जीवन है। ये ना सोचो इसमें अपनी हार है कि जीत है। ये ना सोचो इसमें अपनी हार है कि जीत है। उसे अपना लो जो भी जीवन की रीत है। ये जिद छोड़ो, यूं ना तोड़ो, हर पल एक दर्पण है। ये जीवन है, इस जीवन का यही है, यही है, यही है रंग रूप। ये जीवन है। धन से न दुनिया से, घर से न द्वार से, धन से न दुनिया से, घर से न द्वार से। सांसों की डोर बंधी है प्रीतम के प्यार से। दुनिया छूटे पर ना टूटे, ये ऐसा बंधन है। ये जीवन है, इस जीवन का यही है, यही है, यही है रंग रूप। थोड़े गम है, थोड़ी खुशी
सभी सो गए। दूसरे दिन इत्मीनान से सोनम ने उनसे कहा, मैं इतने बड़े घर में अकेली रहती हूँ, सारा दिन अकेली बैठी रहती हूँ। आप लोग मेरे साथ परिवार की तरह रहिए। मैं बच्चे का दाखिला अच्छे स्कूल में करवा दूंगी। ये सिलाई कढ़ाई अच्छा करती है, इसके लिए गैरेज में बुटीक खोल दूंगी। इतना सुनते ही बूढ़ी माता की आंखों में चमक आ गई। उन्होंने माता रानी को मन ही मन धन्यवाद दिया और सोनम को ढेर सारा आशीर्वाद। काल के पंजे से माता बचाओ, जय माँ अष्टभवानी। काल के पंजे से माता बचाओ, जय माँ अष्टभवानी माँ, जय माँ अष्टभवानी माँ, जय माँ अष्टभवानी। हे नाम रे सबसे बड़ा तेरा नाम, शेरों वाली ऊंचे डेरों वाली, बिगड़े बना दे मेरे काम। नाम रे, हे नाम रे सबसे बड़ा तेरा नाम, ओ शेरों वाली ऊंचे डेरों वाली, बिगड़े बना दे मेरे काम। नाम रे। ऐसा कठिन पल, ऐसी घड़ी है, विपदान पड़ी है। तू ही दिखा अब रास्ता, ये दुनिया रास्ता रोके खड़ी है। मेरा जीवन बना एक संग्राम, शेरों वाली ऊंचे डेरों वाली, बिगड़े बना दे मेरे काम। नाम रे, हे नाम रे सबसे बड़ा तेरा नाम, ओ शेरों वाली ऊंचे डेरों वाली, बिगड़े बना दे मेरे काम। नाम रे। भक्तों को दुष्टों से छुड़ाए, बुझती जोत जगाए। जिसका नहीं है कोई जगत में, तू उसकी बन जाए। तीनों लोक करे तो हे प्रणाम, ओ शेरों वाली ऊंचे डेरों वाली, बिगड़े बना दे मेरे काम। नाम रे, हे नाम रे सबसे बड़ा तेरा नाम, ओ शेरों वाली ऊंचे डेरों वाली, बिगड़े बना दे मेरे काम। नाम रे। तू ही लेने वाली माता,
काम सफल हो मेरा, दे ऐसा वरदान, तेरे बल से हो जाए निर्बल भी बलवान, निर्बल भी बलवान। बीच भंवर में डोल रही है, पार लगा दे नैया। जय जगदम्बे अष्ट भवानी, अम्बे गौरी मैया माँ, अम्बे गौरी मैया। हे किसकी बलि चढ़ाऊं तुझ पे, तू प्रसन्न हो जाए। दुश्मन थर थर कांपे माँ, जब तू गुस्से में आए माँ, तू गुस्से में आए माँ, तू गुस्से में आए। सोनम अब खुश थी। समीर के फोटो के सामने आकर उसने कहा, अब मैं रोऊंगी नहीं, मुझे मेरे जीवन का मकसद मिल गया है। उसे ऐसा लगा जैसे समीर मुस्कुराकर कह रहा हो, गुड लक, यूं ही हंसती रहो, आखिर तुमने जीना सीख लिया। तो ये थी कहानी, मैंने जीना सीख लिया। कहानी की लेखिका हैं कल्याणी झा कनक। कहानी का वाचन कर रही थी कल्याणी झा कनक। गीत सुना रहे थे झारखंड रांची से हर्ष, जो गुरु नानक स्कूल में 7th क्लास में पढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ भिलाई से शची, जो डीपीएस में 12th में पढ़ती हैं। तो अगले शनिवार इसी समय मैं नए गीतों भरे जज्बात के साथ प्रस्तुत रहूँगी। तब तक के लिए शुभ रात्रि, शब्बा खैर।